बच्चा भी कंफ्यूज है लेटर एस के साउंड के साथ कि कब उसको लेटर एस को स पढ़ना है और कब उसको ज पढ़ना है, तो आप सही वीडियो पर आए हैं। वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिएगा ताकि आपको सारा रूल अच्छे से समझ आ सके। और हेलो एवरीवन, दिस इज रिमझिम शर्मा, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि इंग्लिश इज़ अ वेरी कंफ्यूजिंग लैंग्वेज। इंग्लिश में बहुत कंफ्यूजन है, एक ही लेटर के बहुत सारे डिफरेंट साउंड्स हम क्रिएट कर लेते हैं। एक लेटर को दूसरे लेटर से ज्वाइन करके नया साउंड क्रिएट हो जाता है। एक ही लेटर का यहाँ पे कुछ और साउंड है, यहाँ पे कुछ और साउंड है, कभी सॉफ्ट साउंड, हार्ड साउंड, बहुत सारी कन्फ्यूजन्स हैं। और इन्हीं सभी कंफ्यूजन में से एक कंफ्यूजन है लेटर एस के दो साउंड। कभी कभी हम लेटर एस को ज भी प्रोनाउंस करते हैं। लेटर एस इज दैट वी ऑल नो, बट कभी कभी लेटर एस को ज भी पढ़ा जाता है, जैसे कि इज, हिज, इजी। तो ऐसा क्यों होता है ये हम बीइंग एन एडल्ट जानने की कोशिश नहीं करते। हम यूज्ड टू हो गए हैं, पढ़ते पढ़ते हमको पता चल गया है कि यहाँ पे ज पढ़ना है, यहाँ पे स पढ़ना है। बट जब हमारा बच्चा रीड करता है वो हमसे ज़रूर क्वेश्चन पूछता है कि यहाँ पे स पढ़ूँ, यहाँ पे ज पढ़ूँ, यहाँ पे ज क्यों पढ़ना है मम्मा। तो हम लोगों को अगर आंसर नहीं पता है तो हम बच्चे को टाल देते हैं कि बेटा बस यहाँ पे ज ही पढ़ना है तो तुम ज पढ़ो, यहाँ पे स पढ़ना है, यहाँ पे स पढ़ो। बट दिस इज़ नॉट द करेक्ट वे। बच्चे को अगर एक एज के बाद अगर आप रूल बता देंगे तो शायद काफ़ी हद तक बच्चे के रीडिंग स्किल के लिए वो हेल्पफुल होगा और उसकी कन्फ्यूजन्स दूर होंगी। तो चलिए आज की इस वीडियो में इन्हीं कन्फ्यूजन्स को दूर करते हैं और मैं आपको दो रूल्स बताऊंगी जिसको जानने के बाद आप अपने बच्चे की इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे और उसको करेक्ट आंसर दे पाएंगे कि कब हमको लेटर एस को स पढ़ना है और कब हमको लेटर एस को ज पढ़ना है। तो चलिए वीडियो की तरफ मूव करते हैं। तो आइए जानते हैं कब हमको लेटर एस को स पढ़ना है, कब हमको लेटर एस को ज पढ़ना है। आप जान चुके हैं कि लेटर एस का कभी कभी हम स भी पढ़ते हैं जैसे कि सेट, और कभी कभी हम ज पढ़ते हैं एज इन बिजी। तो उसके लिए दो रूल्स हैं, मैं आपको एक एक करके दोनों रूल्स बताऊंगी। वीडियो को पूरा देखिएगा बिना स्किप किए हुए। तो फर्स्ट रूल जो है दैट इज वॉवेल बिफोर एस। अगर आपको लेटर एस के पहले वॉवल दिखे देन यू हैव टू रीड लेटर एस एज ज। एज आप जानते ही हैं कि हमारे पास 5 वॉवल साउंड्स हैं, 5 वॉवल्स हैं जैसे कि ए, ई, आई, ओ, यू। दीज आर 5 वॉवल्स। तो अगर आपको कभी भी ये लेटर दिखे एस के पहले जैसे कि ए एस, ई एस, आई एस, ओ एस एंड यू एस, तो आपको यहाँ पे ज पढ़ना है एज, इज, ऑज, अज। फॉर एग्जाम्पल चलिए कुछ एग्जाम्पल के साथ इसको जानते हैं, जैसे कि प्लीज, ट्यूजडे, नॉइज, क्लोज, पॉज। ऐसे ही एक और एग्जाम्पल जानते हैं वॉज, गिव्स, हिज, लूज, यूज। आपको जब भी लेटर एस के पहले वॉवल दिखाई दे, कोई भी वॉवल ए, ई, आई, ओ, यू में से कोई भी एक वॉवल अगर लेटर एस से पहले है, वी हैव टू रीड इट एज ज। जैसे कि आपने यहाँ देखा था बिजी में भी लेटर यू है, सो वी आर रीडिंग इट बिजी। आई होप नाउ यू अंडरस्टूड दिस रूल। अगर इस रूल से रिलेटेड कोई भी क्वेरी अगर आपके पास है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे पूछ सकते हैं। आई विल ट्राई टू एक्सप्लेन वंस अगेन। तो चलिए अभी हम सेकेंड रूल की बात करते हैं। So for the second rule, we have to understand voiced and unvoiced sound. If you know about the voiced and unvoiced sound, that is well and good. But if you don't know, you can ask me in the comment section. I will try to share separate video for voiced and unvoiced sound. But for now, we just memorize it कि voice sound कौन कौन से होते हैं। आपको जो ये letters दिख रहे हैं, इन सभी letter का voice sound होता है। For example, b, d, g, w, z,
the. Here also we have th, here also we have th. This one is hard one, that the, and this one is th. R, z, j, l, ng, y. These all are voiced. और rule हमारा जो है that is saying कि voiced sound before s. If you have voice sound before s, you have to pronounce z. For example, says, says. We will not say says, says. Bags. We are not saying bags, bags. Next is crabs, crabs, not crabs, crabs. Birds, not birds, birds. Dreams, dreams. Says, bags, crabs, birds, dreams. These all voice sound. If you are listening voice sound, any voice sound, if you are saying कि आपको दिख रहा है कि अगर कोई voice sound है तो आपको वहाँ पर ज पढ़ना है. आई होप नाउ यू अंडरस्टूड अबाउट बोथ द रूल्स. अगर आपको किसी भी रूल, दोनों में से किसी भी रूल से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप पूछ सकते हैं. फर्स्ट रूल इज सेइंग कि बिफोर एस, लेटर एस के पहले अगर आपको वॉवल साउंड दिखाई दे, यू हैव टू प्रोनाउंस इट एज ज. एंड द सेकेंड रूल इज सेइंग कि अगर आपको वॉइस्ड साउंड दिखता है, वॉइस साउंड दिखता है लेटर एस के पहले, देन यू हैव टू प्रोनाउंस इट ज. दीज आर द टू रूल्स. इसको जानने के बाद आई होप बच्चा समझ सकेगा, आप बच्चे को एक्सप्लेन कर पाएंगे. अगर कोई क्वेरी है यू कैन आस्क मी इन कमेंट सेक्शन. आई होप अभी ये कंफ्यूजन दूर हो गई होगी और आप अपने बच्चे को सही तरह से आंसर दे पाएंगे. अगर आपको वीडियो थोड़ा भी हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा. अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल के बाहर यहाँ पे आपको सब्सक्राइब लिखा दिखेगा, आप वो सब्सक्राइब ज़रूर करें क्योंकि वो फ्री ऑफ कॉस्ट है. अगर आप चाहते हैं कि वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिले तो सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन भी है, उस बेल को ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि नई वीडियोस आपको सबसे पहले एक नोटिफिकेशन देके आपको सबसे पहले देखने को मिले. तो वी विल मीट इन नेक्स्ट वीडियो. टिल देन बाय, टेक केयर.